हेलो फ्रेंड्स, ध्यान से आप आवाज़ सुनना। ये क्या साउंड आ रहा है? टिक टिक की आवाज़ आ रही है ना। अब सुनो, जब आपकी बाइक ठंडी होती है तब आपकी बाइक का साउंड एकदम परफेक्ट होता है। जैसे ही बाइक गर्म होती है, गर्म होने के बाद में टिक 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 की साउंड आने लग जाती है। वो साउंड किस चीज़ की होती है मैं आपको बताता हूँ। ये देखो, ये टेप इट, ये देखो ऊपर नीचे प्ले है ना, ये देखो बहुत ज़्यादा प्ले है। ऐसे साइड प्ले होनी चाहिए, ऊपर नीचे प्ले नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। अब दोनों इनलेट और एग्जॉस्ट में दोनों में यही होती है, टेप इट की साउंड टिक टिक की साउंड होती है। ओके।